तो आप सभी लोग को एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम आ रही है। उस प्रॉब्लम में आपको ये आ रहा है कि जब भी आपको रील को ओपन कर रहे हो ना, उसे देखना चाह रहे हो ना, तो आपको एक प्रॉब्लम आ रही है। इसमें क्या आ रहा है कि आपको हमें डबल साउंड आ रहा है। अब वो कैसा आ रहा है वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो मैंने इंस्टाग्राम को ओपन कर लिया है। अब मैं रील के बटन में क्लिक कर लेता हूँ। जैसे कि भाई मैंने आपको दिखाया, तो भाई क्या आ रहा है ना कि इसमें डबल साउंड आ रहा है, मतलब एको टाइप की आ रही है। मतलब जो वीडियो है ना उसमें साउंड तो रहता ही है, एक बार वही सेम साउंड आपको थोड़ा आगे पीछे होके 2 बार सुनाई दे रहा है। तो आपको भी अगर इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है ना, तो सबसे पहले तो आपको ये देख लेना है कि आपका जो इंस्टाग्राम है वो अपडेट है या फिर नहीं है। प्ले स्टोर पर जाके चेक कर लो एक बार, इंस्टाग्राम सर्च करके कि आपको जो इंस्टाग्राम है वो अपडेट है या फिर नहीं। अगर नहीं हो तो अपडेट पर क्लिक कर देना, तो आपकी प्रॉब्लम है ना ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगी। अपडेट कर चुके फिर भी नहीं हो तो एक और काम कर सकते हैं, आपको इंस्टाग्राम को होल्ड करके रखना है, फिर ऐप इन्फो पे क्लिक करना है, फिर आपको स्टोरेज यूजेज पे क्लिक कर लेना है, फिर आपको क्लियर कैच कर देना है, फिर क्लियर डेटा भी कर देना है। तो मैं क्लियर डेटा भी इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि इससे सब मेरे अकाउंट्स वगैरह हट जाएंगे। अब ये सब करने के बाद आपको ना एक ट्राई करना है कि कुछ लोग को फिर भी प्रॉब्लम आ रही होगी। तो आप एक काम करो, आप ना इंस्टाग्राम पे जाके अकाउंट को चेंज करो और देखो भाई कि क्या आपको जो दूसरा अकाउंट है क्या उसमें भी सेम प्रॉब्लम आ रही है। अगर आपको दूसरे अकाउंट में ये प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी तो मतलब कि आपके अकाउंट में ही कोई दिक्कत है। तो आपको ना भाई रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम करनी पड़ेगी। पर उससे पहले एक बार आप ये भी ट्राई कर लेना, अपने अकाउंट को किसी और फ़ोन में, दूसरे फ़ोन में डाल के एक बार चेक करना कि क्या उस फ़ोन में भी आपको यही डबल साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। वैसे भाई ज़्यादातर फ़ोन की ही प्रॉब्लम रहती है जो भाई सॉल्व हो जाती है। आप ये सब करोगे तो सॉल्व हो जाएगी। अब आपको जो अगला स्टेप है वो क्या करना है, आपको इंस्टाग्राम को भाई क्लिक करना है। आपको ना भाई प्रोफाइल पे आ जाना है, फिर आपको राइट साइड के टॉप पे 3 लाइन देखिए, इस पर क्लिक करो, सेटिंग्स पे क्लिक करो, फिर आपको क्लिक करना है हेल्प पे, फिर क्लिक करना है आपको रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम पे, फिर आपको फिर से रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे ना आपको इस चीज़ को पेस्ट कर देना है। अब अगर आपको भाई कोई स्क्रीनशॉट लगाना है तो आप गैलरी पे क्लिक करके लगा सकते हो। अब देखो भाई जैसे कि मैंने लिख दिया, सिंपल मैंने लिख दिया, कोई ज़्यादा खास नहीं लिखा। अगर आप और इससे अच्छा लिख सकते हो तो आप खुद से लिख सकते हो, वरना फिर ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप वहाँ से कॉपी करके लगा सकते हो। सबमिट पे क्लिक कर देते हैं और भाई जो अपनी रिपोर्ट है ना सेंड हो चुकी है इंस्टाग्राम, ऑटोमेटिकली भाई ये थोड़े टाइम में सॉल्व हो जाएगी। अब भाई बात ये आती है कि बताओ कैसी ये प्रॉब्लम जो है ना क्यों आती है। तो देखो भाई इंस्टाग्राम के थोड़े बहुत बग वगैरह चलते रहते हैं। तो जो इंस्टाग्राम रहता है ना, कोई ना कोई गलती तो भाई रह ही जाती है। इतना बड़ा एप्लीकेशन है, इतना लोग यूज़ करते हैं, थोड़ी बहुत कोई ना कोई प्रॉब्लम आती है। तो आप अकेले को नहीं आ रही है, सभी को आ रही है। तो भाई देखो उसका सबसे सोल्यूशन तो ये है ना, भाई देखो आपको नॉर्मली बताओ ना, तो आप जब भाई इंस्टाग्राम को एक बार बंद करो, ठीक है, फिर आप जब थोड़े टाइम के बाद, मान लो आपने बहुत टाइम से यूज़ नहीं किया, 1-2 घंटे से, और आप जब दोबारा इंस्टाग्राम को ओपन करके रील पे क्लिक करोगे ना, तो आपको जो पहली रील आएगी ना वो ना भाई चांसेस ज़्यादा बने। तो जो पहली रील आएगी, जैसे मैंने पहली रील प्ले करी, तो पहली रील जो रहेगी ना उसमें आपको ज़्यादातर ये चांस मिलेंगे कि उसमें आपको एको मतलब डबल साउंड की प्रॉब्लम आएगी। तो आपको क्या करना है, रिफ्रेश कर लो, तो अगले इसके बाद जो भी रील आएंगे उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो जब आप एप्लीकेशन ओपन करो ना, आपको ज़्यादातर तभी प्रॉब्लम आएगी। वरना फिर आप भाई प्ले स्टोर पर जाकर इसका लाइट वर्जन में डाउनलोड कर सकते हो, उसमें ट्राई कर लो कि आपको लाइट में भी सेम प्रॉब्लम आ रही है। इंस्टाग्राम लाइट पे जाके इसे डाउनलोड कर लो, इसमें आपको वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो भाई ये थोड़ा सा बग से रिलेटेड प्रॉब्लम है, थोड़ी सी भाई प्रॉब्लम है इंस्टाग्राम की। वो अपडेट आया, अगर आप अपडेट करोगे तो सॉल्व हो जाएगी। और बाकी जितनी भी स्टेप्स बताइए अगर आप इन्हें फॉलो करोगे तो सॉल्व हो जाएगी। और वैसे भाई यार वो सभी को आ रही है। आप रील को ओपन करोगे ना, पहली रील आपको डबल साउंड ही मिलेगा। तो थोड़ा भाई स्क्रॉल वगैरह करोगे ना नेक्स्ट रील से, आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ऐसा ही हो रहा है, तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम भाई झेलनी पड़ेगी नेक्स्ट अपडेट तक। वैसे इस अपडेट से भाई ज़्यादा लोग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं हुई है तो भाई कोई दिक्कत की बात है, आप कमेंट करके पूछ सकते हो, वरना फिर आप इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकते हो। आपको इंस्टाग्राम पे यूट्यूब से और कुछ भी पूछना है ना, तो वो भी आप एक कमेंट करके पूछ सकते हो और इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकते हो। सो आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी और आपको उस वीडियो से राइट इन्फॉर्मेशन मिली होगी। तो चलिए गाइस, मिलते हैं किसी और वीडियो में।